अस्सलाम वालेकुम। लो जी हम आगे सैड भाई आगे हमारे अमूद जिन मैंने टायर लग गए हैं स्कंजे लग गए जिनमें सिर्फ बुलबुल बाकी है। बाकी सारा तकरीबन अद्धा साइड क्लियर है। ये आ जाएगी हमारी लिफ्ट में सामने लिफ्ट के माने टायर ला दिए। बाकी ये आगे हमारे जाविये के कॉलम इनका तकरीबन हमारा थोड़ा ही काम बाकी है। इनमें सिर्फ टायर लगने वाले सेंटर का भी हमारा बनका हुआ फोम की कटिंग आ गई। यो आगे हमारे ये भी इनमा टायर लगने बाकी मुरब्बे लगने बाकी हैं। जेडी साइडा के हमारे तकरीबन ज्यादा बंदे हैं, अद्धे इधर लगे हैं अद्धे उधर लगे हैं। सेंटर हमारे थोड़े मुरब्बे रह गए। यो हमारे लिफ्ट जिसके बाद हमारे टायर सारे ला दिए सामने आ गया डोर इसका। ते यो हमारा मियां उस्ताद जेड़ा फुल कारीगर बंदा है। ते यो हमारी अंदर ते मैं दिखाऊं अंदर सारे टायर लग गए, अंदर सारे मुरब्बे की स्पोर्टां ला दियां। और मैनू तकरीबन बाद दूसरा काम करना पैना। ये देख सकांगे अंदर पौड़ी लागना सारे मजबूती वाला काम करके कन्फर्म ते ये मुरब्बे क्लियर टायर ला दिए। बका स्पोर्टा लगन वालियां कल लगाई मैंने लगा कल का दिन लग जाना, आज का दिन ऊंजी लग जाना। दूसरे मुरब्बे यो आ गया जी हमारा गोल जेड़ा सेंटर में इसका फॉर्म कटिंग होगा। उसके बाद इसमें लगागा साइडा में प्लाइयां ला का फिर इन्होंने दोबारा लग जाओगे। इसके ऊपर शॉपर भी लगागा। तकरीबन इसके नाल के अलग पीस पड़े हैं वो भी आवांगे भी। यो हमारा गोल यो तकरीबन गोल आएगा सर्कल में। तो इसकी सारी कंक्रीट हो गई। यो आ गया जी इसका ऊपर का हिस्सा ये जड़ा इसके ऊपर पड़ा। यो इसके नाल के दो पीस हो रहे हैं, दोनों इकट्ठे करके अपलाएंगे ना। यो लग गया शापर सारे करके उसके ऊपर ला रहे हैं शापर के बीच में ईब लगाएंगे कीला को लगा है पक्का कराएंगे ना, ताकि ये हमारा तारक साहब भी नाल इसके लग रहा है। यो आ गया परला क्लियर हो गया। इधर ला कर रहे हैं, इधर परले में शापर ला दिए, इधरले में भी शापर लाने लगे। देख किला के नाल सारा ना क्लियर करके किल कुल ला का फिट। ते उसके बाद इधरले में भी लान लगे हैं, इधरले में शापर जिन बिठा दिया। तार हमारा बैठा जेड़ा काम कर रहे हैं मियां ते यो लग गया हमारे शापर दूसरे ने हमारे किल कुल लग गए बिल्कुल लाग ताकि शापर इधर उधर ना भजा। ज्यादा किला रही हैं बाहरली साइड पर भी अंदर भी ला रही हैं। ये लग रही है हमारी प्लाइयां साइडा पर प्लाइयां करका खड़ियां एंजी इसमें सीधा खड़ा कर देना। उसके बाद परली साइड अंदर वाड़ का नाल यो कर दिया बीच में खड़ा आ रही है हमारे साइडा बाकी बिल्कुल क्लियर कर दिया। इसनू एंजी बंद कर देंगे, बंद करके तो क्लियर हो जाएगा। मैं आ गया जी कटिंग पर छोटी छोटी प्लाई काट के साइडा पर लानी है। मैं कटिंग करने लगे प्लाइयां करंटर मैंने चला दिए कटर। यो आ गई हमारी प्लाइयां कटिंग कुटिंग करका इन्होंने छोटे छोटे मैं एक नाल मुंडा होर आया क्यों मुंडा है जेड़ा हम काम कर रहे हैं वहाँ साइड पर ला रहे हैं। तो उसके बाद यो हमारा जी काम चलता रहा थोड़ी देर में कोई काम पाया कभी कोई काम पाया। मैं आया इस कटिंग कुटिंग करके दूंगा। उसके बाद मैं जाकर ना लाऊंगा। यो बस मुंडे ना हुई तो लड़ाई थोड़ी सी बहस हो गई थी, उसका साफ सफाई करना आ गया। प्लाइयां चाहिए थी कटिंग कुटिंग करके दी मेरी हो गया ना खराब। दोबारा मार्क्स लाई तो फिर काम अपन कर दिया स्टार्ट। और तकरीबन थोड़ा सी यही प्लाई रह गई कटिंग वाली यो कटिंग करके फिर हम जाकर लावा दिस वेट यो गई कटिंग आखिर तेरी खैरा। हम यार रोदा हमारी जगह जी रोदा काम कर रहे हैं। यो मैं आ गया जी हो मेरे नाल मुंडा जेड़ा वहां प्लाइयां ला रहा है। ये सारी हमारी प्लाइयां गई अलग यो जड़ियां का फ्रंट में और वो लग रहे सारे टायर चेक जेड़े बंदे काम कर रहे हैं वो काम कर रहे हैं। लो जी हमारा काम हो गया खत्म। भी हम करांगे तो बंद। ये हमारा कटर हो गया बंद। कटर बंद करने के बाद मैं तेन दिखाऊं जी मैंने प्लाइयां कटियां कुटियां ये हो गई सारिया प्लाइयां जी छोटी छोटी कट दियां। ये भी हम लावांगे जागा दो मुंडे मैं ते तीन चलने पता नहीं कदी एक आजा कदी नहीं। वो हमारा एक एक्सरसाइज कर ये हमारे कॉर्नर कलर बिल्कुल इस टाइम तैयार खड़े हैं जेडे मैं सुबह दिखा रहा था। ये भी बिल्कुल रेडी हैं तीनों के तीन कॉलम वाला भी सेंटर राउंड वाला भी जावी वाले तीनों ये तीनों क्लियर है। ज्यादा काम ही नहीं करता जेड़ा उस्ताद मेन बंदा था उन्होंने क्लियर करे हैं। दूसरे बंदे सारे कोई इधर कर